السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد قال فاحتفظت فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أبو هريرة فقلت نعم يا رسول الله قال ما شأنك قلت كنت بين أظهرنا فقمت فأبتأت علينا فخشينا أن تقطع دوننا ففزعنا فكنت أول من فزع فأتيت هذا الهائد فاحتفظت كما يحتفظ الثعلب وهؤلاء الناس ورائي فقال يا أبا هريرة وعتان عليه جب حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه اس بستان باغیچے کے پاس پہنچے اور انہوں نے ایک ربیع یعنی چھوٹی سی نہر جو کہ اس باغ کے اندر داخل ہوتی تھی جس کے ذریعے اس باغ کو سینچا جاتا تھا اس باغ کے اندر پانی پہنچا جاتا تھا کہتے قال فاحتفظت کہتے ہیں میں نے اپنے آپ کو سکوڑ لیا تضاممت کہ میں نے اپنے آپ کو سکوڑ لیا جس طریقے سے بلی وغیرہ یا لومڑی وغیرہ کوئی تنگ جگہ ہو اور وہ اپنے آپ کو سکوڑ کر کے اور لمبا کر کے اس ضیق اور تنگ جگہ سے داخل ہو کر کے نکل جاتی ہے اسی طریقے سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں فاحتفظت اتضاممت نفسی کہ میں نے اپنے آپ کو اپنے نفس کو ملا لیا اور فدخلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس تنگ جگہ جو کہ نہر کی جگہ تھی اس کے ذریعے میں اسے باغیچے کے اندر اس بستان کے اندر داخل ہو گیا فدخلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں پس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس داخل ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس باغ کے اندر موجود تھے فقال ابو ہریرہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مجھے کہتے ہیں کہ جب مجھے اچانک دیکھے تو کہا ابو ہریرہ تم یہاں کیسے پہنچے یہاں پر فقلت نعم یا رسول اللہ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ابو ہریرہ ہی ہوں قال ما شانک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کیا بات ہے کیا معاملہ ہے تمہارا مطلب معاملہ تو ٹھیک ٹھاک تو ہے نا مطلب کیوں ایسے اچانک اتنا جلدی اور ایسے آئے ہو کہتے ہیں قلت تو کہتے ہیں کہ میں نے کہا کنت بین اظہرنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی سے کچھ ہی دیر پہلے آپ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے آپ ہمارے بیچ میں تھے فقمت تو آپ اچانک وہاں سے کھڑے ہوئے فابتعت علینا اور آپ واپس آنے میں دیر کر دیے یعنی آپ ابتا مطلب سستی برتنا دھیرے کوئی کام دھیرے سے کرنا کہتے فابتعت علینا تو آپ ہمارے پاس واپس آنے میں لیٹ کر دی سستی کر دی فخشینا ان تقطع دوننا تو ہمیں ڈر لاحق ہوا کہ کہیں آپ اکیلے تھے ہاں ہم لوگ آپ کے ساتھ نہیں تھے تو کوئی دشمن آپ کو نقصان نہ پہنچا دیا ہو آپ کا راستہ ہم سے کاٹ نہ دیا گیا ہو یعنی کہ آپ کو کوئی نقصان تو نہیں پہنچا دیا ففزعنا تو ہم کو گھبراہٹ لاحق ہوئی ہم لوگ ڈرے کہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اکیلے پا کر کے کہیں کسی دشمن نے کچھ نقصان تو نہیں پہنچا دیا ہے فَكُنْتُ أَوَّلَ مَنْ فَزْعَ تو کہتے ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان ڈرنے والوں میں سے ان صحابہ اکرام کی جماعت میں سے جو ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے جن کو یہ بات سب سے پہلے کھٹکی جس کے دل کے اندر یہ بات سب سے پہلے آئی جس نے سب سے پہلے آپ کے تعلق سے فکر مند ہوا کہتے ہیں میں تھا فکنت اول من فزع کہتے ہیں آپ کے تعلق سے سب سے پہلے جو فکر مند ہوا آپ کے تعلق سے جو سب سے پہلے ڈرا جس کے اندر یہ بات کھٹکی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتنا دیر ہو گئے کیوں نہیں آئے ہیں کہتے ہیں وہ کون تھا میں تھا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہتے ہیں فأتيت هذا الحائط کہتے ہیں میں اس بستان اس باغیچے کے پاس آیا فاحتفظت کما یحتفظ الثعلب کہتے ہیں اس طریقے سے جس طریقے سے تنگ جگہ پر تنگ مکان سے لومڑی اپنے آپ کو سکوڑ کر کے اپنے جسم کو ملا کر کے داخل ہوتی ہے کہتے ہیں کہ ایسے ہی میں نے اس باغ کے اندر کوئی دروازہ نہ پایا تو وہ نہر وہ جدول یا وہ ربیع
जिससे पानी दाखिल होता है बागीचे के अंदर, वही रास्ता पाया और उस रास्ते के अंदर से मैं अपने आप को मिला करके उस रास्ते उसके अंदर से दाखिल हुआ। और कहते हैं वहाउला इन्नासु वराई, और ये लोग और साहबे ग्राम जो उस वक्त उस जमात में मौजूद थे जहां पर आप मौजूद थे, वो लोग भी मेरे पीछे आ रहे हैं, वो लोग भी आपके ताल्लुक से फिक्रमंद हैं, वो लोग भी आपको ढूंढते ढूंढते आ रहे हैं। फकाल या अबा हुरैरा, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अरे अबू हुरैरा वआतानी अलैहि, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला को बतलाई उसके साथ साथ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जूते को भी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दिया। क्यों दिया? ताकीद के लिए, ताकि जो भी हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला को जो बात बताने में जा रहा हूँ वो बहुत ही अहम और इम्पोर्टेंट बात है। हो सकता है कोई शख्स मिले जिसको जो जल्दी से हजरत अबू हुरैरा की इस बात पर यकीन न लाए, हो सकता है वो मानने में देरी करे, लेकिन जब वो मेरे नालेन को देखेगा, मेरे जूते को देखेगा और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उस बात को उस शख्स को बताएंगे तो वो शख्स कि उस बात को फौरन यकीन लाएगा, उस बात को फौरन एक्सेप्ट करेगा कि हाँ हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो बतला रहे हैं, जो कह रहे हैं वो बात उन्होंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर के आई है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नालैन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जूता हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला के पास है, जो इस बात पर दलालत कर रहा है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल करके आए हैं। तो इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जूते को हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अता किया। فقال اذهب بنا علي هاتين, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ऐ अबू हुरैरा आप मेरे इस दोनों जूते के साथ जाइए। فمن لقيك من وراء هذا الحائط, कहते हैं कि जिससे भी तुम्हारी मुलाकात हो इस बागीचे के पीछे, यानी तुम इस बागीचे से पीछे वापस जाओ, और जिससे भी तुम मुलाकात करो, जो भी सहाबे इकराम में से जिससे तुम्हारी मुलाकात हो, ओ क्या हो, यशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह मुस्तयकिनन बिहा कल्बुहु फबशिरहु बिल जन्ना, और वो बंदा इस बात की गवाही दे रहा हो कि ला माबूद बिहक्किन इल्लल्लाह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा हकीकी माबूद कोई नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही हकीकी माबूद है, और उस बंदे का दिल इस बात पर यकीन ला रहा हो, इस बात को इस बात की तस्दीक कर रहा हो, सिर्फ मुनाफिकों की तरह ही नहीं, क्योंकि उस वक्त मदीना के अंदर बहुत ज्यादा मुनाफिक थे जो जबान से क्या कहते थे, नशहदु इन्नका रसूलुल्लाह, कि हम जब गवाही देते हैं कि आप अल्लाह रब्बुल आलमीन के रसूल हैं, लेकिन उनकी वो गवाही सिर्फ और सिर्फ जबान की हद तक थी, वो जबान से ही गवाही देते थे, दिल से इस बात की तस्दीक नहीं करते थे। तो इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर कोई बंदा इस बात की गवाही देता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इकरार करता है मुस्तयकिनम बिकल्बिही और मुस्तयकिनम बिहा कल्बुहु और उसका दिल इस बात को एक्सेप्ट करता है, इस बात को कबूल करता है और उसके आजा और उसके जबारे उस ला इलाहा इल्लल्लाह के मुक्तदयात को मुतालबात को डिमांड को पूरा करते हैं तो उसको क्या दो फबशिरहु बिल जन्ना, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ऐ अबू हुरैरा तुम उस बंदे को उस शख्स को जन्नत की बशारत दो, जन्नत की खुशखबरी दो, क्योंकि मन मातला मन का मन का ना आखिरो कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, मन मातला युशरिक बिललाहि शैयन दखल अल जन्ना, इस तरीके से वो सारी हदीस है कि जिसने वफात पाई उसका आखिरी कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह रहा, उसका ठिकाना जन्नत है, और जिसने वफात पाई और अल्लाह रब्बुल आलमीन के साथ शिर्क नहीं किया उसका ठिकाना क्या है, जन्नत है। तो इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फबशिरहु बिल जन्ना, ऐ अबू हुरैरा तुम उस बंदे को जन्नत की बशारत दे दो। कहते फकान अव्वल मन लकीतु उमरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, कहते हैं कि जिससे सबसे पहले मैं इस बागीचे से निकलने के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आने के बाद
सबसे पहले मैंने जिस बंदे से मुलाकात की वो कौन थे? हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनहु थे, खलीफा थानी हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनहु थे। فقال ما اتاني النعلان يا ابا هريره, कहते हैं कि जैसे हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनहु ने मेरे हाथ के अंदर, मेरे पास के अंदर दो जूते देखे, कहा ये जूते कहां से लाए हो, क्या है ये जूते, क्या मामला है, क्या माजरा है? कहते हैं قلت هاتاني نعل رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثني بهما, कहते हैं कि मैंने कहा ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जूते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन जूतों के साथ मुझको भेजा है, मुझको दे करके भेजा है, और इसके जूते के साथ साथ कुछ चीजों का भी हुक्म दिया है, कुछ चीजों को भी बतलाया है। वो कौन सी चीज है? कहते हैं बाअथनी बिहिमा मन लकीत यशहद अल्लाह इला इल्लल्लाह मुस्तकिनन बिही कल्बुहु बशर उबिल जन्ना, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझको भेजा है इन दो जूतों के साथ, और कहा है मन लकीता जिससे तेरी मुलाकात हो, और यशहद अल्लाह इला इल्लल्लाह, और वो बंदा तौहीद की गवाही दे रहा हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपना हकीकी माबूद मान रहा हो, और उस पर क्या है सिर्फ जबान ही नहीं बल्कि दिल के साथ इस बात की तस्दीक भी कर रहा हो, तो क्या करना है? बशरतो बिल जन्ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तू उस बंदे को जन्नत की बशारत दे देना। कहते फजरबा उमर बैन सदैया फखरतु लिस्ती, कहते हैं कि हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनहु ने मारा बैन सदैया मेरे दो सीन, मेरे सीने के दरमियान, मेरे दो पिस्तान के दरमियान, यानी बीचों बीच में सीने के बीचों बीच में हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अनहु को हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनहु ने ऐसे धक्के से मारा, धक्के से सीने पे ऐसे मारा, जिसकी वजह से कहते फखरतु लिस्ती, तो मैं गिर पड़ा अपने मकाद पर, यानी जिस जो आदमी का मकाद है जिस पर बैठता है, कहते उसी के बल मैं जमीन पर गिर पड़ा। इस किसे कहते हैं? दुब्र को कहते हैं। आदा इस्मु मिन अस्माई अद्दुब्र, या मकाद कह ले जो भी कहना चाहे। फकाला इर्जे या अबा हुरैरा, उसके बाद कहते हैं अबू हुरैरा वापस जाओ जहां से आए हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस चलो। कहते हैं फरजअतु इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फअजहशतु बिल बुकाई, कहते हैं कि मैं जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आया, और इजहाश किसे कहते हैं? इजहाश, इजहाश कहते हैं जोर जोर से रोने को, यानी जिस ऐसा रोना जिसके अंदर आदमी को जैसे कोई हकीकी गम लाहिक हो जाए, और आदमी के चेहरे का रंग बदल जाता है, और वो एकदम डीपली परेशानी में जा करके रोता है, परेशानी में होकर के रोता है, तो उसको क्या कहते हैं? इजहाश कहते हैं। आज हंस तो बिल बुकाई, मैं खूब रोया, कहते हैं कि मैं खूब रोया, मेरे चेहरे का रंग वगैरह बदल गया। जिस तरीके से एक बच्चा होता है जो किसी चीज का मुतालबा करता है, डिमांड करता है, जब उसके डिमांड पूरे नहीं होते हैं तो क्या होता है? जमीन पर गिर करके खूब रोता है, हत्ता कि जब तक मनवा न ले। कहते हैं इसी तरीके से मैं भी, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि इसी तरीके से मैं भी रोया जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। एक तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भेजे थे, और हजरत अबू हुरैरा हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने मना कर दिए, और मना करने के साथ साथ क्या किए? कहते हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने पिस्तान के दरमियान दोनों एक हाथ से इसे धक्का मारे जिससे वो गिर पड़े। कहते वो रखा बनी उमर वीदा हुआ अला अतरी, कहते हैं वह रखा बनी उमर ऐ रखे बन में सवार होकर के आना। कहते हैं कि फजा खलफी उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनहु, कहते हैं कि उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अनहु भी मेरे पीछे फौरन आए। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा लगा या अबा हुरैरा,
तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेरी यह हालत देखे तो कहा है अबू हुरैरा क्या हो गया, क्या मामला है। قلت لقيت عمر فاخبرت بالذي بعثني به, कहते हैं कि सबसे पहले जिससे मुलाकात की वो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु है, और जिस चीज का आपने मुझे हुक्म दिया था कि सबसे पहले जिस जो आपसे मिले या जो बंदा आपसे मिले उसको जन्नत की बशारत देना अगर वो ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करता है जबान से और उसका दिल इस बात की तस्दीक करता है, तो मैंने वही हजरत उमर बिन खत्ताब से बता दी। فضرب بين ثدي ضربة خرجت الاستي, اور ایسا مار میرے سینے کے درمیان مارا, میرے چھاتی کے درمیان مارا, جس سے میں فخررت الاستی اپنے مقعد کے درمیان اپنے مقعد کے بل اپنے دبر کے بل پیچھے گر پڑا۔ وقال ارجع, اور مجھ سے کہا واپس جاؤ, مجھ سے کیا کہا واپس جاؤ, جہاں سے آئے ہو واپس چلو۔ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا عمر ما حملک علی ما فعلت, کہ اے عمر بن خطاب तुमको किस चीज ने इस बात पर उभारा है जो अमल तुमने किया है, यानी इस अमल पर इस काम पर किस चीज ने उभारा है, क्यों तुमने ऐसा किया। मैंने हजरत अबू हुरैरा को भेजा था, मैंने अपना जूता उनको अता किया था, दिया था ताकि लोग इस बात को फौरन एक्सेप्ट कर ले, फौरन कबूल कर ले, माजरा क्या, क्यों क्यों तुमने हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मारा। فقال يا رسول الله بأبي أنت وأمي, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے ماں باپ آپ کا قربان, ابعثت ابا حریرہ بن علی کا, کیا آپ نے حضرت ابو حریرہ کو اپنے دونوں جوتوں کے ساتھ بھیجا تھا, اور قاد من لک یا اشہد ان لا الہ الا اللہ مستیقنا بها قلبه قلبه بشیر بالجنہ, اور کہ اگر کوئی جو جس जो आपसे मुलाकात करे, जो भी तुम्हें मिले और वो ला इलाहा इल्लल्लाह की तस्दीक कर रहा हो, दिल से उसको एक्सेप्ट कर रहा हो, जबान से भी एक्सेप्ट कर रहा हो, तो उसको जन्नत की बशारत दे दे। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ मैंने ही कहा था ऐसा। قال فلا تفعل فإني أخشى يتقل الناس ناس عليها, कहते हैं कि मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा मत कीजिए, ऐसा मत कीजिए, मुझे डर लायक है कि कहीं लोग इस पर भरोसा ना कर ले, यानी कि सिर्फ और सिर्फ वाजिबात को करेंगे और जो मुस्तहबात हैं और जो तमाम दीगर ने किया है उसको नहीं करेंगे और इसी पर भरोसा करके बैठ जाएंगे। फखल्लहुम यअमलून, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उन लोगों को छोड़ दीजिए, वो अमल करते रहे। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फखल्लहुम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है उनको छोड़ दीजिए कि लोग अमल करते रहे, यानी उनको इस बात की बशारत मत दीजिए। तो यह हदीस खतीब तबरीजी रहमतुल्लाह ने अल-फसलु सालिस के अंदर किताबुल ईमान के अंदर नकल किया है, और इस हदीस का किताबुल ईमान से क्या ताल्लुक है, इस हदीस और किताबुल ईमान से इसका ताल्लुक वाज़े है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन लकीतहु यशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह मुस्तयकिनन बिहा क़ल्बुहु फबशिरहु बिल जन्ना। तो आज का दर्स बस इतना, इसी पर इत्तफ़ाक़ करते हुए सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबी अजमईन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।